आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने ओप्पो फ़ोन के कीबोर्ड में टाइपिंग करने पर साउंड ऑन कैसे करें या फिर अपने ओप्पो फ़ोन के कीबोर्ड में साउंड ऑन कैसे करें। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए, फ़ोन की सेटिंग में नीचे आइए, नीचे आने पर ये एडिशनल सेटिंग्स आएगा तो ये एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर ये कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड आएगा तो ये कीबोर्ड एंड इनपुट पे आप क्लिक करिए। उसके बाद आएगा ये करंट कीबोर्ड, नीचे ये मैनेज कीबोर्ड आएगा तो ये मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक करिए। यहाँ पे अगर आपका ये जी बोर्ड बंद है तो ये जी बोर्ड ऑन करिए और बैक आकर ये करंट कीबोर्ड पे क्लिक करिए, जी बोर्ड सेलेक्ट करिए। अब मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक करिए और ये जी बोर्ड पे आप क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप जी बोर्ड की सेटिंग में आ गए हैं, या फिर यहाँ पे आने के लिए जब आप अपने फ़ोन में टाइपिंग के लिए कीबोर्ड ओपन करेंगे तो कीबोर्ड में एक ये सेटिंग्स का आइकन आएगा तो ये सेटिंग पे क्लिक करिए। उसके बाद आएगा ये प्रेफरेंसेस तो ये प्रेफरेंसेस पे क्लिक करिए। तो यहाँ पे आने के बाद नीचे आइए, नीचे आकर आएगा ये साउंड ऑन की प्रेस तो आपका ये साउंड ऑन की प्रेस बंद होता है तो ये ऑन करिए, इस बटन पे क्लिक करिए। साउंड ऑन की प्रेस ऑन होने के बाद बैक आइए। अब बैक आने के बाद चेक करिए आपके फ़ोन में टाइपिंग करने पर साउंड आ रहा है तो ये देख सकते हैं हमारे फ़ोन में टाइपिंग करने पर साउंड आ रहा है। तो इस तरीके से अपने फ़ोन के कीबोर्ड में साउंड ऑन करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।